रोज सुबह उठ के 25 किलोमीटर भागूंगा, जिस दिन बर्फ पड़ेगी उस दिन 50 भागूंगा। अगर तुम्हें किसी भी टाइप के सेल्फ डिसिप्लिन का सीक्रेट बिल्ड करना है तो ये एक प्रोसेस समझ लो। मेरे मन में इच्छा आएगी, रुक जा, थक जा, सो जा, बैठ जा, खा ले, पड़ जा, फूक ले, पी ले, इस टाइप की इच्छा। और ये इच्छा मेरे को कह रही है कमजोर हो जा, कोई बात नहीं। डेविड गॉगिंस ने बोला भाई इस इच्छा को रीजनेबल एक्सटेंट तक नहीं मारेंगे, एलिमिनेट ही कर देंगे।